أشهد أن لا إله إلا الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. أما بعد، الله تبارك وتعالى برحمة نفسنا ورزق النبي الكريم صلى الله عليه وسلم بشمار بعدد درود السلام كي بعد هماري گفتگو آج کی اس مجلس میں جو کی پہلی مجلس ہے، ایک سلسلہ وار مجالس انشاءاللہ آگے رہے گی، سلسلہ جاری رہے گا، یہ پہلی مجلس ہے انشاءاللہ جس موضوع پر گفتگو ہوگی وہ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کی ایک کتاب، ایک متن ہے جس کا موضوع عقیدہ ہے. اس متن کی تشریح اور متن سے کیا مسائل ثابت ہوتے ہیں، شیخ الاسلام ابن تیمیہ نے جن مسائل کا ذکر کیا ہے اس کی انشاءاللہ کیا ہے وضاحت کیا ہے کی جائے گی. یہ متن جو کہ العقیدۃ الواسطیہ کے نام سے معروف ہے، شیخ الاسلام مجدد محمد ابن عبد الوہاب کا جس طرح یعنی معاملات ہے کہ انہوں نے عقید توحید سے متعلق کئی متون یعنی ترتیب دیے اور آج تک کیا ہے وہ پائے جاتے ہیں ہمارے درمیان، جن میں سے کتاب التوحید ہے اور اسی طرح القواعد الاربعہ، دیگر اور بھی کتب اور متون ہیں. اسی طرح ان سے قبل یعنی شیخ الاسلام مجدد محمد ابن عبد الوہاب سے قبل شیخ الاسلام ابن تیمیہ گزرے، تو شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے بھی عقید اسلامیہ کو، توحید کے مسائل کو، اسماء اور صفات سے متعلق اہم مسائل کا کیا ہے انہوں نے ذکر کیا اور اس کی وضاحت کتاب و سنت کی روشنی میں کیا ہے بیان. اسی لیے یہ متن العقیدۃ الواسطیہ بہت ہی نفیس متن ہے، اور اسلامی عقیدے میں اگر دیکھا جائے تو بہت ساری کتابیں لکھی گئی ہیں، بہت سارے متون پائے جاتے ہیں، اور ان تمام متون میں اگر دیکھا جائے تو عقیدۃ الواسطیہ بہت ہی زیادہ کیا ہے یہ متن اہمیت رکھتا ہے. شیخ الاسلام احمد ابن عبد الحلیم ابن عبد السلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ، ان کی وفات سن 728 ہجری کو ہوئی، سن 728 ہجری کو ان کی وفات ہوئی، اور ان کا ایک مقام مرتبہ ہے اور امت پر ان کا بہت ہی بڑا احسان ہے، کیونکہ جس زمانے میں شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ موجود تھے وہ بہت ہی زیادہ فتنے کا زمانہ تھا، خاص طور پر عقیدے کے مسئلے مسائل کو لے کر بہت ہی زیادہ کیا ہے گمراہیاں پائی گئیں. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے اس کا دفاع کیا، گمراہیوں کے بارے میں لوگوں کو بتایا تاکہ لوگ اس سے اجتناب کریں، اور ان گمراہیوں کو کتاب و سنت کی تعلیمات کے ذریعے کیا ہے ان کو کیا ہے دفع کیا اور اس کا کیا ہے رد کیا. اسی لیے یہ کتاب اور یہ متن جو العقیدۃ الواسطیہ کے نام سے ہے، اس متن کا بھی ایک قصہ ہے، یعنی شیخ الاسلام ابن تیمیہ نے کب لکھا اور کیسے لکھا اور کس نے لکھا، اس متن کو کیوں ترتیب، اس کی ایک وجہ ہے. اور یہی معاملہ ہمارے بہت سارے اسلاف کا رہا کرتا تھا کہ کوئی کتاب یوں ہی ترتیب نہیں دیتے، بلکہ اس کتاب کو ترتیب دینے کی وجوہات اور اسباب کیا ہے کچھ پائے جاتے تھے، اس کے بنا پر کیا ہے وہ کتاب کیا ہے ترتیب دیتے. اسی طرح شیخ الاسلام ابن تیمیہ کا معاملہ اس متن کے ذریعے ہے، اور دیگر اور بھی بہت سارے دیگر متون جو شیخ الاسلام ابن تیمیہ کے ہیں ان کا بھی معاملہ اسی طرح ہے کہ اس متن اور اس کتاب کو ترتیب دینے کی
कोई ना कोई वजह क्या है बनी। एक मकाम है, एक जगह है जिसे वासित कहा जाता है, वासित। एक शख्स इस शहर, इस मकाम वासित से शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया के पास आता है और उनसे अर्ज करता है, अपील करता है, रिक्वेस्ट करता है, दरख्वास्त करता है कि मुख्तलिफ किस्म की, तरह तरह किस्म की गुमराहियां लोगों के दरमियान अकीदे अस्माओ सिफात से मुतालिक क्या है पाई जा रही है, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला के अस्मा हुस्ना सिफात उला हैं और अहल सुन्ना वल जमाअ का अकीदा इस सिलसिले में मारूफ है। किताब सुन्नत की रोशनी में जो बातें बयान की गई हैं वही इनका अकीदा है। लेकिन इसी अस्माओ सिफात, तौहीद अस्माओ सिफात में कुछ गुमराह फिरके भी क्या है पाए जाते हैं। एक फिरका ने, कई फिरकों ने इस मामले में अल्लाह के अस्माए हुस्ना और अल्लाह के सिफात उला के मामले में क्या है वो गुमराह हो गए। तो उस वक्त मकाम वासित और वासित के इर्द गिर्द के जो इलाके रहे उधर इस किस्म की गुमराही पाई गई कि लोगों के अंदर अल्लाह के अस्माव सिफात से मुतालिक बदअकीदगी और गुमराही क्या है पाई गई। तो ये शख्स इबन तैमिया रहमहुल्लाह के पास आता है और उनसे सवाल करता है, उनसे एक अपील करता है कि इस किस्म की गुमराहियां पाई जाती हैं, तो आप अहल सुन्ना वल जमाह का क्या अकीदा है अस्माव सिफात से मुतालिक, इसे क्या है आप बयान कर दीजिए, तहरीर में ले आए यानी लिख दीजिए एक किताब की शक्ल। और ये मकाम जो जगह वासित के नाम से है ये इराक में है और इराक में शहर बसरा है और एक दूसरा शहर है जिसे अलकूफा कहा जाता है। तो बसरा और कूफा के दरमियान ये शहर है, शहर बसरा और शहर कूफा इन दोनों के दरमियान में क्या है ये शहर वासित पाया जाता है। और इस शहर को बसाने वाला जैसे कि कहा जाता है कि हज्जाज इब्न यूसुफ है, हज्जाज इब्न यूसुफ से पहले ये शहर मौजूद नहीं था लेकिन उसने क्या है इस शहर को क्या है बसाया। और वासित इसलिए कहा गया तवसुत से, दरमियान से, तो ये शहर वासित बसरा और कूफा के दरमियान है इसीलिए इसे क्या है वासित कहा गया। इसी शहर वासित से एक कागी जज जो था उस वक्त वासित का काजी, वो इब्न तैमिया के पास आता है या तशरीफ ले आते हैं और इब्न तैमिया से अस्माउ सिफात से मुतालिक बताते हैं कि लोग बहुत ज़्यादा गुमराही में हैं, काश कि आप इस पर क्या है कोई तसनीफ, कोई तालीफ, कोई मतन क्या है तरतीब दे दें। इब्न तैमिया रहमहुल्लाह ने उसको जवाब में कहा कि हमारे अहल इल्म ने अस्माउ सिफात से मुतालिक, अकीद इस्लामिया से मुतालिक कई किताबें लिखी हैं, उनमें से जाओ जो तुम्हें मुनासिब लगे उस किताब को यानी एतिमाद करो, यानी उस पर एतिमाद करते हुए और उस किताब को नशर करो और लोगों तक क्या है उनकी उन किताबों में से कोई एक किताब क्या पहुंचा दो ताकि लोगों के अंदर से जहालत क्या है दूर हो जाए। लेकिन उसने काफी इसरार किया कि नहीं, हमें आप ही की तालीफ और आप ही की तसनीफ चाहिए कि आप इस सिलसिले में क्या है किताब सुन्नत की रोशनी में जो अकीदा है, इस्लामी अकीदा, सलफ सालहीन का अकीदा, उसे क्या है आप बयान कीजिए। तो जब उस शख्स का इसरार रहा जो कि मकाम वासित का एक काजी था, जब उसका ये इसरार था तो शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया फरमाते हैं कि नमाज असर के बाद यानी नमाज असर से फारिग होने के बाद मैंने इस मतन को क्या है तरतीब दी, यानी नमाज मगरिब से पहले पहले वो इस मतन को तरतीब देकर क्या है फारिग हो गए। और अल्लाह तबारक व तआला ने इस मतन में इतनी बरकत दी कि उस वक्त से लेकर आज तक मुख्तलिफ जमानों में इस मतन को अहमियत दी गई, इस किताब को, अकीद वासितिया को तदरीसन यानी इसे पढ़ाया जाता है, लोग इसे जबानी याद करते हैं और इसी तरह इस मतन का दर्स और शरह
और तशरीह भी क्या अहले इल्म क्या बयान करते हैं, और अकीदे वस्तिया पर अगर देखा जाए तो कई शुरूहात हैं, यानी कई लोगों ने यानी इस मतन की तशरीह की है, और मुख्तलिफ क्या है किताबें क्या है पाई जाती। तो ये इस मतन का अकीदे वस्तिया का क्या है किस्सा है, और इस किताब की अहमियत इस नाहिए से है। और इस किताब में अकीदत वस्ती में अगर देखा जाए तो शेख इस्लाम इब्न तैमिया ने अहले सुन्ना वल जमाअ मुसलमानों का क्या अकीदा है या इस्लामी अकीदा क्या होना चाहिए उसे मुख्तसर अंदाज में इसमें क्या है बयान किया है। और बहमदिल्ला यानी इस किताब या इस मतन से बहुत लोगों को क्या है फायदा, और ये अल्लाह तबारक व तआला का करम है कि जब कभी कोई बिदअत ईजाद में आती है, कोई मुनकर ईजाद में आए, कोई बिदअत ईजाद में आए, तो अल्लाह उसके बदले में उसे उस बिदअत को ख़त्म करने के लिए या उस बिदअत का रद्द करने के लिए अल्लाह तबारक व तआला किसी न किसी को क्या है तैयार करता है। यानी इसीलिए हमारी सोच हमेशा मनफी किस्म की सोच नहीं होनी चाहिए। बाज़ दफ़ा हमारा जहन परेशान होता है, हमें जो है दिल में जो है तंगी महसूस होती है, और वो ये कि भाई फलां जगह फलां ने क्या है हमारे बारे में या सलफ सालहीन के बारे में या जो सलफी अकीदा मनहज है उसके बारे में उसने ऐसे ऐसे कहा। ठीक है, ये उसने कहा, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि हम सिर्फ उसके उस बुरे मनहज का या उस बुरी बात का जिक्र करें, बल्कि उसका इस किस्म का यानी बातों का जिक्र करना जो कि मनहज सलफ के खिलाफ हो, ये एक बेहतरीन मौका है हमारे लिए कि हम सही मनहज उस वक्त क्या है लोगों तक क्या है पहुंचाएं। क्योंकि बहुत दफा यानी सही मनहज को लोग अहमियत नहीं देते, सुनते हैं लेकिन गौर व फिक्र ज्यादा उस पर नहीं करते मनहज की बातों को या दूसरी बातों को, जब तक कि उसके मुखालिफ कोई एक राय ना पाए। तो कहीं पर अगर कोई बिदअत आ जाए या बिदअत ईजाद हो जाए और जद्दोजहद करे कोई उसे फैलाने की, उसे नशर करने की मुआशरे में समाज में, तो एक बेहतरीन मौका होता है एक तालिब इल्म के लिए कि उस बिदअत का क्या है इनकार, और वो किताब सुन्नत की तालीमात के जरिए। इसीलिए जब उस वक्त वासत में और बसरा कूफा अतराफ इलाकों में यानी अकीदे की खराबी पाई गई अस्माउ सिफात से मुतअल्लिक, तो शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया खामोश नहीं बैठे, बल्कि उन्होंने क्या है इस किताब को क्या है तरतीब दी। और ये अगर देखा जाए तो अल्लाह तबारक व तआला के एहसानात में से एक अहम एहसान कि जब कभी कोई बिदअत सामने आती है, जाहिर होती है, ईजाद की जाती है, तो उसका रद्द करने के लिए या उसका जवाब देने के लिए अल्लाह तबारक व तआला किसी न किसी को क्या है इसकी क्या है तौफीक देता है। क्योंकि ये दीन एक ऐसा दीन है जो ता कयामत तक महफूज रहेगा। इस बात को समझिए कि ये दीन एक ऐसा दीन है जो ता कयामत तक ये दीन महफूज रहेगा। मतलब ये कि जो सही दीन है यानी दीन इस्लाम बिदआत वगैरह से पाक जो असल दीन है, कोई जमाना ऐसा नहीं पाया जाएगा कि असल दीन खत्म हो जाए, बल्कि हर जमाने में जहां बिदआत मुनकरात खुराफात पाए जाते हैं दीन से मुतालिक, वहीं पर बड़ी तादाद हो या कलील तादाद में कोई ना कोई दीन हक पर क्या है कायम क्या है नजर आए। ये अल्लाह तबारक व तआला का निजाम। तो अल्लाह तबारक व तआला का वादा कि दीन हमेशा अल्लाह इसकी हिफाजत फरमाएगा, इन्ना नहनु नज़्ज़लना अज़्ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफिज़ून। कुरान की खसूसियात में से एक खासियत है कि हमने इस कुरान को नाजिल फरमाया और हम ही इसकी हिफाजत फरमाए। तो आज जो हमारे दरमियान कुरान करीम कुरान मजीद है, 1400 साल से ज्यादा हो गया इस कुरान के नुजूल, लेकिन बिहम्दिल्ला आज भी ये कुरान हमारे दरमियान उसी तरह, और उसी तरह हम पढ़ते हैं सुनते सुनाते हैं जिस तरह असर नबुवत में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में पाया गया। और ये खासियत किसी और किताब में नहीं पाई जाती, चाहे वह आसमानी किताब हो या गैर आसमानी किताब हो।
जैसे जैसे वक्त आगे बढ़ता है, किताब या तो गायब हो जाती है, गुम जाती है, जाया हो जाती है उसके तमाम नुस्खे, या किताबों में क्या तहरीफ और तब्दीली क्या है पाई जाती है। लेकिन कुरान मजीद का मामला ऐसा है, और ये दीन दीन इस्लाम कुरान ही से अखज किया जाता है, कुरान ही में इसका बयान है। तो इसीलिए जब कभी कोई बिदअत है तो उसी के मुकाबले में अगर देखा जाए तो सुन्नत भी पाई जाती है, दीन हक भी क्या है पाया जाता है। और अल्लाह तबारक व तआला उस बिदअत को मिटाने के लिए या उस बिदअत को बिदअत का रद्द करने के लिए अल्लाह तबारक व तआला किसी न किसी तालिब इल्म या किसी न किसी आलिम दीन को क्या है इसकी क्या है तौफीक देता है, क्योंकि ये दीन दीन हक इसकी हिफाजत अल्लाह तबारक व तआला की जिम्मे है। और इस किस्म की जो बिदआत है अगर देखा जाए मोहतरम हजरात, खास पर अकीदे से मुतल्लिक जो बिदआत हैं मुनकरात हैं, सहाबे कराम के जमाने में इसका वजूद नहीं था, बल्कि सहाबे कराम जब इस दुनिया से रुखसत हो गए तब जा करके इस किस्म की बिदआत वजूद में आई। और इसकी वजह यह है कि भी सहाबे कराम दीन को हासिल किया करते थे किताब सुन्नत से। सहाबे कराम दीन को कहाँ से हासिल किया करते थे? किताब सुन्नत से। लेकिन जब लोगों ने किताब सुन्नत को अहमियत नहीं दी तो लोगों में क्या है गुमराही पाई गई और दीन हक से क्या है वो हट गए। और जब कभी कोई बिदअत ईजाद में आती है ये लोग किसी बिदअत को अहमियत देते हैं, या तो उनकी कम इल्मी हो इल्म की कमी की बिना पर, या इल्म है लेकिन इल्म का सही तौर पर फहम नहीं, दीन के बराबर समझ नहीं, दीन है लेकिन दीन की समझ बराबर नहीं। पहली चीज ये है कि बिदअत जो वजूद में आती है उसकी क्या वजह है, नंबर एक कि इल्म नहीं लोगों के पास, या इल्म है लेकिन उस इल्म का फहम नहीं, दीन है दीन की समझ नहीं। और एक तीसरी वजह हो सकती है फसाद नीयत, कि नीयत क्या है गलत है, दीन को नुकसान पहुंचाना है, लोगों के अंदर से इत्तेहाद इत्तेफाक को खत्म करना है, तो ये भी इसकी क्या है वजह हो सकती है। तो ये मुख्तसरन जो है शेखुल इस्लाम मुजद्दिद या यानी शेखुल इस्लाम इबन तैमिया रहमहुल्लाह और इसी तरह उनकी किताब अल अकीदा अल वासितिया से मुतालिक जो है चंद अहम बातें आप हजरात के सामने रखी गई। इस मतन की अकीदा वासितिया की इब्तिदा अगर देखा जाए तो एक मुकदमा से, मुकदमा यानी तमहीद, यानी अहले सुन्ना वल जमाहा का क्या अकीदा है इसको बयान करने से पहले शेखुल इस्लाम इबन तैमिया रहमहुल्लाह ने चंद तमहीदी बातें रखी, तमहीद बांधी, और अपने मतन की इब्तिदा इस अकीदे वास्तिया की इब्तिदा उन्होंने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से किया। अगर मतन को हम उठाएं और देखें तो जब उन्होंने अकीदा वास्तिया यानी अकीदा बयान करना चाहा अहले सुन्ना वल जमाअ का, तो उन्होंने इसकी इब्तिदा डायरेक्ट नहीं की कि अहले सुन्ना वल जमाअ का ऐसा ऐसा अकीदा है, बल्कि इब्तिदा उन्होंने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से की। और इसकी क्या वजह हो सकती है? क्योंकि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से अपनी किताबत, अपनी तहरीर, अपनी किताब का आगाज करना, शुरू करना, इसमें किताबुल्लाह की इक्तिदा है। अल्लाह तबारक व तआला की किताब कुरान मजीद पर अगर गौर किया जाए तो हर सूरत की इब्तिदा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से है, सिवाय सूरत तौबा, वरना बाकी जितनी सूरतें हैं तमाम सूरतों की इब्तिदा किससे है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से है। तो इसी सुन्नत पर और इसी तरीके पर अमल करते हुए तमाम मुअल्लिफीन हमारे असलाफ जो गुजरे हैं जिन्होंने किताबों की तसनीफ, किताबों को तरतीब दी, तो वो अपनी किताबों की शुरुआत क्या है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से किया करते थे। और यही नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका और सुन्नत भी रहा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुख्तलिफ मकामात, मुख्तलिफ जगहों पर क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पैगाम पहुंचाया सहाबे कराम के जरिए, दीन इस्लाम की दावत दी अपने पैगाम के जरिए मुख्तलिफ बादशाहों की तरफ, तो उनमें भी क्या है उसकी इब्तिदा क्या है बिस्मिल्लाह रहमान रहीम
या अल्लाह तबारक व तआला के नाम से क्या है, वो पैगाम क्या है, उनका उसका क्या है आगाज हुआ करता। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इसका माना मफहूम जानते हैं कि मैं अल्लाह के नाम से जो कि रहमान और रहीम है उसके नाम से क्या है शुरू करता हूँ। तो इधर अगर देखा जाए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम में फ़िल महजूफ है, यानी क्या काम शुरू करते हैं बिस्मिल्लाह कहकर उसका जिक्र नहीं है इस आयत में बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। और इसकी वजह यह है क्योंकि हर काम अल्लाह तबारक व तआला के नाम से हमें शुरू करना है। तो जब कभी कोई इंसान कोई काम शुरू करता है, घर के बाहर निकलता है, खाना खाता है, मसलन गाड़ी स्टार्ट करता है या कोई और अमल शुरू करता है, तो उस वक्त अगर वो बिस्मिल्लाह कहता है उस काम को शुरू करते हुए, तो उस मौके पर इस बात की तरफ इशारा है कि मैं खाना खाने जा रहा हूँ, खाना की शुरुआत कर रहा हूँ अल्लाह तबारक व तआला का नाम लेकर, यानी अल्लाह का नाम लेकर मैं खाना का आगाज करता हूँ, खाना खाना शुरू करता हूँ जो कि रहमान और रहीम है। इसी तरह अगर उसे कुछ पढ़ना है, किताब है, कोई लेटर आया है मसलन, कोई और काम है, कुछ काटना है उसे घर में, जैसे कि औरत का मामला है, मर्द का मामला हो, गाड़ी स्टार्ट करना है, तो उस मौके पर जो है बेहतर है जो सुन्ना तरीका वो ये कि अल्लाह का नाम लेकर के गाड़ी स्टार्ट करता हूँ या अल्लाह का नाम लेकर के फला चीज को जो है काटता हूँ, किचन का मामला हो या कहीं और का मामला हो। तो इधर काम का जिक्र नहीं, फ़ैल का जिक्र नहीं, बल्कि वो महदूफ है, मुकद्दर है, हालत के मुताबिक क्या है इसकी तफसीर बयान की जा सकती। तो इधर जब शेख इस्लाम ने कहा बिस्मिल्लाहिर्रहमान, यानी इस अकीदे का जिक्र, अकीदे अहले सुन्ना वल जमाअ का जो मैं बयान करने जा रहा हूँ, ये बयान अल्लाह तबारक व तआला के नाम से शुरू करता हूँ जो कि रहमान और रहीम है, जो कि रहमान और रहीम है। बिस्म का मतलब ये कि नाम से शुरू करता हूँ, किसके नाम से, अल्लाह, बिस्मिल्लाह, अल्लाह का नाम लेकर शुरू करता हूँ। अल्लाह ये अल्लाह अज़्ज़ा वजल का नाम, और अल्लाह के अलावा किसी और का यह नाम नहीं है, लफ्ज़े जलाला किसी और का नाम नहीं सिवाय अल्लाह की ज़ात। इसीलिए अल्लाह का जो लफ्ज़ है इसे इस्मुल्लाह अल अअज़म कहा गया, इसे इस्मुल्लाह अल अअज़म, कि अल्लाह के तमाम नामों में सबसे अजीम, सबसे बड़ा नाम लफ्ज़े जलाला अल्लाह है। और इसी नाम की तरफ तमाम बाकी अस्माए हुस्ना को लौटाया जाता है। मसलन अल्लाह के अस्माए हुस्ना में से है रहमान, कोई कहेगी रहमान कौन है, हम कहते हैं कि अल्लाह है। अल्लाह रहीम है, रहीम कौन है, अल्लाह है। अल्लाह रज़ाक है, रज़ाक कौन है, अल्लाह है। गफूर है, गफूर कौन है, अल्लाह है। तो तमाम सिफात, तमाम अस्माए हुस्ना को अगर देखा जाए तो लौटाया किस तरफ जाता है, लफ्ज़ जलाला की तरफ। इसीलिए ये नाम इस्मुल्लाहिल आज़म क्या है करार दिया गया। और अल्लाह जो है मालूह से है, लफ्ज़ जलाला अल्लाह ये अल मालूह से है, और मालूह कहते हैं अरबी जुबान में मोहब्बत और तज़ीम के साथ जिसकी इबादत की जाए, यानी कोई मजबूर ना करे उसकी इबादत के लिए, बल्कि दिल में मोहब्बत है, लगाव है, और उसकी अजमत है, उसकी अहमियत है, तब जाकर के अगर इंसान उसकी इबादत करे तो इसे क्या है मालूह कहा जाता है। और यही मामला रब्बुल इज्जत ही के साथ है सिर्फ, कि तमाम बंदे उसकी इबादत करते हैं उसकी मोहब्बत और उसकी तअज़ीम के साथ। बिस्मिल्लाह अर्रहमान और आगे अर्रहीम, रहमान कहते हैं बहुत ही कुशादा रहमत वाला, रहमान कहते हैं बहुत ही कुशादा रहमत वाला, और रहीम कहते हैं रहम करने वाला, रहीम कहते हैं रहम करने वाला। इसीलिए अर्रहमान और रहीम मतलब ये हुआ कि अल्लाह तबारक व तआला की रहमत बहुत ही कुशादा है और अल्लाह तबारक व तआला
اپنے بندوں پر، اپنی تمام مخلوقات پر رحم کرنے والا ہے۔ اللہ کی رحمت محصور نہیں بلکہ اللہ کی رحمت بہت کشادہ ہے، اور اللہ تبارک و تعالی اپنی تمام مخلوقات پر کیا ہے؟ رحم کرنے والا ہے۔ تو یہ ایک مفہوم ہوا بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اب اس کے بعد شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے آگے ایک اور جملہ ذکر فرمایا اپنی تمہید میں، اپنی مقدمہ میں، کہ الحمد للہ الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا۔ شروعات الحمد للہ اس جملہ کی، الحمد للہ مطلب کہ تمام تعریفیں اللہ تبارک و تعالی کے لیے ہیں، تمام تعریفیں اللہ تبارک و تعالی کے لیے، اللہ عز و جل کے۔ آخر کر کیوں تمام تعریفیں اللہ عز و جل کے لیے ہیں؟ کیونکہ اللہ تبارک و تعالی کی ذات، اس کی جو صفات ہیں، خوبیاں ہیں، کامل صفات، ان صفات میں کوئی کمی نہیں۔ انسان کسی دوسرے انسان کی تعریف کرتا ہے لیکن وہ تعریف کامل نہیں ہوتی، تمام قسم کی تعریف نہیں کر سکتا، انسان کے اندر کمیاں پائی جاتی۔ انسان طاقتور ہے، انسان اس کی تعریف کرتا ہے دوسرا انسان، لیکن کیا یہ اس کی طاقت ایسی طاقت ہے جو کہ ہر ناحیے سے کامل مکمل طاقت ہے؟ ایسا نہیں ہے۔ ایک عام بات لے لیجیے، چاہے انسان جتنا طاقتور ہو لیکن اسے نیند کی ضرورت پڑتی ہے، اور جب انسان سو جاتا ہے، نیند میں رہتا ہے، تو اس کی طاقت اپنے ساتھ نہیں رہتی، کوئی بھی اسے چھیڑ سکتا ہے، مار ڈال سکتا ہے، کچھ بھی کر سکتا ہے، کیونکہ وہ نیند میں کمزور ہو گیا، اس کی طاقت غائب ہو گئی۔ اسی لیے بیمار ہوتا ہے، اس کی طاقت کم ہو جاتی ہے، غائب ہو جاتی ہے۔ لیکن اللہ تبارک و تعالی کی ذات طاقتور ذات، اور اللہ کی طاقت کا جو معاملہ ہے وہ کامل طاقت ہے، کوئی کمی اس میں نہیں۔ اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے کی صفات میں سے کیا ہے؟ لا تأخذه سنة ولا نوم۔ اللہ کو نیند نہیں آتی اور نہیں سینہ یا اونگ آتی، یعنی جھپکی بھی نہیں آتی، نیند کے آثار بھی نہیں پائے جاتے۔ کیوں؟ کیونکہ نیند اور نیند کی جھپکی آنا یہ کمزوری کی علامت ہے، نہ کی طاقت کی علامت ہے، تو اللہ اس سے منزہ۔ تو کہنے کا مطلب ادھر ہے کہ جب شیخ الاسلام ابن تیمیہ نے فرمایا کہ الحمدللہ تمام تعریف اللہ کے لیے، اور یہی الحمدللہ سے قرآن پہلی سورت کے آغاز ہے، الحمدللہ رب العالمین، تو تمام تعریف اللہ کے لیے کیوں ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کیونکہ اللہ تبارک و تعالی کی جو صفات ہے وہ کامل صفات، اسی لیے تمام تعریف اللہ کے لیے، اور تمام تعریف اللہ کے لیے اس لیے بھی ہے کیونکہ ہر قسم کی نعمتیں اور احسانات جو ہم پر ہیں وہ بھی اللہ ہی کی دی ہوئی کیا نعمتیں ہیں۔ ہم انسانی شکل میں، یہ اللہ کی نعمت ہے، کھاتے پیتے سنتے دیکھتے چلتے پھرتے، یہ بھی اللہ کی نعمت ہے، ہمیں صحت، بے شمار نعمتیں، ان کو شمار نہیں کر سکتے۔ تو اسی لیے اگر تمام نعمتیں اور احسان اللہ کی طرف سے ہیں، تو اسی لیے تمام تعریفوں کا مستحق بھی وہی ذات ہے۔ وما بكم من نعمة فمن الله، تمہیں جو بھی نعمت پہنچی ہے، تمہارے پاس نعمت حاصل ہے، فمن الله، یہ سب نعمتیں اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے، اور سب سے بڑی نعمت، سب سے اہم نعمت جو ہم پر پائی گئی وہ یہ کہ اللہ تبارک و تعالی نے مخلوقات کی ہدایت کے لیے، انس و جن کی ہدایت کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے رسول اور پیغمبر کو بھیجا۔ کوئی امت ایسی نہیں گزری مگر اس کے درمیان رسول اور پیغمبر نہ آیا۔ وَإِن مِّنْ أُمَّةٍ إِلَّا خَلَا فِيهَا نَذِيرٌ، کوئی امت، اللہ کا فرمان ہے کہ وَإِن مِّنْ أُمَّةٍ إِلَّا خَلَا فِيهَا نَذِيرٌ، کوئی امت ایسی نہیں گزری کہ ان کے درمیان اللہ تبارک و تعالی رسول اور پیغمبر نہ بھیجا ہو۔ یہ اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے، کیونکہ رسول و پیغمبر ہی ہمیں وہ طریقہ، وہ راستہ دکھایا کرتے تھے
जो अल्लाह तबारक व तआला की रिजामंदी हम हासिल कर सकें, जन्नत तक क्या है पहुंच सके। तो ये भी अल्लाह की एक अहम क्या है, नेमत है। तो फरमाया शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया ने कि अल्हम्दुलिल्लाह तमाम तारीफें अल्लाह के लिए, और तमाम तारीफें किस लिए, अल्लाह के लिए, क्योंकि तमाम नेमतें उसी की तरफ से हैं। आगे शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया ने इसी बात की तरफ इशारा फरमाया, अल्लाह की एक अहम नेमत का जिक्र फरमाया, और वो ये अल्लज़ी अरसल रसूलहू, तमाम तारीफें उस अल्लाह के लिए हैं जिसने अपने तरफ से रसूल और पैगंबर बना करके हमारे दरमियान भेजा, यानी जिसने मोहम्मद को रसूल बना करके हमारे दरमियान भेजा। तमाम तारीफें अल्लाह के लिए, और ये ज़ात इलाही कौन है, अल्लज़ी अरसल रसूलहू, जिसने अपने रसूल को हमारे दरमियान भेजा। और इस रसूल को क्या लेकर के भेजा, फरमाया शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया ने बिलहुदा व दीन अल-हक, ये रसूल हमारे दरमियान अल्लाह तबारक व तआला भेजा, दो चीजें लेकर के उन्हें भेजा, नंबर एक हुदा लेकर के भेजा और नंबर दो दीन हक लेकर के भेजा। हुदा से मुराद क्या, हुदा से मुराद इल्म नाफ़ है, हुदा से मुराद इल्म नाफ़। तो अम्बिया किराम जो इल्म लेकर के आए कि अल्लाह वहदहु ला शरीक है, इसी तरह दीगर बहुत सारी बातें अम्बिया किराम अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से लेकर के आए, तो ये सब क्या है, इल्म नाफ़ है, मुफीद इल्म, कि इंसान ने अगर इस इल्म को हासिल किया, इस पर अमल किया, तो उसका जर्रा बराबर कोई नुकसान नहीं, बल्कि खैर ही खैर उसके लिए है। तो तमाम तारीफें उस अल्लाह के लिए हैं जिसने रसूल और पैगंबर बना करके भेजा, और ये रसूल क्या लेकर के आए, बिलहुदा, अल्लाह ने इनके जरिए इनके साथ इल्म नाफ़ भेजा। दूसरी चीज व दीन हक, दीन हक लेकर के भेजा, दीन हक से मुराद इधर अमल सालेह, अमल सालेह, हुदा से मुराद इल्म नाफ़ और दीन हक से मुराद अमल सालेह है, यानी अंबिया किराम अपने साथ अमाल सालिहा को भी इन्होंने लाया और उसकी तरफ क्या है, दावत दी। आगे फरमाते हैं शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया लियुज़हिरहु अला दीन कुल्ले, ताकि तमाम अदियान पर इसे क्या है, गालिब कर दे, इसे फौकियत दे। यानी किस चीज को अल्लाह तबारक व तआला फौकियत दे, इधर दोनों इहतिमाल पाए जाते हैं, इसको रसूल बना करके भेजे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, इसलिए ताकि ये रसूल तमाम अदियान पर इसकी तालीमात क्या है, गालिब रहे, तमाम अंबिया किराम पर ये गालिब रहे। बात मामला इसी तरह है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम अंबिया किराम पर फौकियत रखते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम अम्बिया किराम पर क्या है, फौकियत रखते हैं। ये एक वजह हो सकती है, यानी जैसे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमान है कि एक आलीशान घर महल, लेकिन उस घर की और महल की एक ईंट मौजूद नहीं, एक ईंट मौजूद नहीं, तो कोई शख्स उस घर को देखने लगा, उस घर की दीवार को देखने लगा, बहुत तारीफ बयान किया क्योंकि उम्दा तरीके से बनी हुई है, और कहा कि काश की ये ईंट, काश की इधर क्या है, ये ईंट भी क्या है मौजूद होती, ताकि कोई कमी ना रह जाए इसमें। और मैं आप सोचना फन लबीना, वो ईंट मैं, यानी ये या आलीशान मकान, अच्छी दीवारें, ये मिसाल किसकी, अंबिया किराम की, तमाम रसूल पैगंबर आए, और वो जो एक एक ईंट रह गई थी जिसके वजह से कुछ कमी लग रही थी, यानी उस दीवारों में, उस कमी को पूरा करने वाला कौन था, मैं था, वही मैं क्या है। तो इसी इस तरह से अगर देखा जाए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम अंबिया किराम पर, रसूल पैगंबर पर क्या फौकियत रखते हैं। इसी तरह इसका एक दूसरा माना जो बयान किया गया कि लियुज़हिरहु अला दीन कुल्लिही, कि तमाम अदियान पर गालिब रहे, कि ये खुद दीन, दीन इस्लाम तमाम अदियान पर क्या है, गालिब रहे। और यही मामला है
कि दीन इस्लाम के आने के बाद अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ सिर्फ यही दीन क्या है मकबूल है, कोई और दीन क्या है मकबूल नहीं रहा। आगे फरमाया शेख इस्लाम इब्न तैमिया रहमहुल्लाह ने, वकफा बिल्लाही शहीदा, अल्लाह तबारक व तआला शहीदन यानी गवाही के लिए क्या है काफी है। यानी अल्लाह तबारक व तआला ने रसूल और पैगंबर को हिदायत यानी इल्म नाफे लेकर भेजा, दीन हक लेकर के भेजा, ताकि तमाम अदियान पर इसे जाहिर करे, इसे मजबूती दे, इसे गालिब करे, गलबा दे, और वकफा बिल्लाही शहीद, और अल्लाह तबारक व तआला की जात काफी है इस पर क्या है गवाही देने। अब आगे शेख इस्लाम मुजद्दिद मोहम्मद शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया रहमहुल्लाह फरमाते हैं मजीद आगे इसी मुकद्दमे अपनी तमहीद में, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लह इकरारन बिही व तौहीदा, मैं इस बात की गवाही देता हूं ला इलाहा इल्लल्लाह वहदह कि कोई इबादत के लायक नहीं मगर सिर्फ उसी की जात, ला शरीक लह उसका कोई शरीक नहीं, उसका कोई पार्टनर नहीं, इकरारन बिही व तौहीदा, मैं इस बात का इकरार करता हूं, मैं इस बात का इकरार करता हूं कि कोई इबादत के लायक नहीं, कोई माबूद बरहक नहीं सिवाय उसी की जात, उसका कोई शरीक नहीं, इकरारन बिही व तौहीदा, और मैं इसका इकरार करता हूं। और इकरार से मुराद इधर दिल तस्लीम करता है, दिल मानता है, दिल में ईमान है, और जुबान से क्या है मैं इसका ऐलान भी करता हूं। आगे फरमाया तौहीद है और तौहीद का भी इकरार करता हूं। हालांकि जब उन्होंने ये बात कही कि अशहदु मैं गवाही देता हूं कि कोई इबादत के लायक नहीं मगर सिर्फ अल्लाह की जात, तो ये कलमा तौहीद है, लेकिन मजीद ताकीद के लिए इब्न तैमिया रहमहुल्लाह ने कहा कि मैं तौहीद का भी क्या है इकरार करता हूं। आगे फरमाया शेखुल इस्लाम ने, व अशहदु मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुह, और इसी तरह मैं इस बात की भी गवाही देता हूं कि मुहम्मद अल्लाह के बंदे और उसके रसूल। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तारुफ क्या है, मुहम्मद अल्लाह के बंदे और उसके रसूल, अब्दुल्लाह है वो अल्लाह के बंदे हैं उसके रसूल हैं, यही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या है तारुफ है, कुरान मजीद में भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किया, और इसीलिए हमारे असलाफ भी क्या है इसका बराबर क्या है जिक्र किया करते थे। आगे फरमाते हैं इब्न तैमिया रहमहुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिही वसल्लम तस्लीमन मजीदा, सल्लल्लाहु अलैहि अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से उन पर क्या है दुरूद हो, सल्ला सल्ला सलात से है, और अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से नबी पर सलात हो, इससे मुराद ये है कि अल्लाह तबारक व तआला अपने नबी की क्या है तारीफ बयान फिल मलाइल अला, अपने पास जो अल्लाह के पास जो मखलूकात पाई जाती, तो सल्लल्लाहु से मुराद कि अल्लाह तबारक व तआला अपने नबी की क्या है तारीफ बयान करे अला रसूल ही, और इसी तरह व अला आलिही, आलिही से मुराद इधर उनकी इत्तिबा और पैरवी करने वाले, मोहम्मद की इत्तिबा और पैरवी करने वाले, आलिही से मुराद क्या है इत्तिबा और पैरवी करने वाले, इधर आलिही से मुराद ये नहीं कि उनके खानदान वाले, बल्कि खानदान वालों में अगर कोई उनकी इत्तिबा पैरवी करने वाला है तब जाकर के आलिही में आएगा इस जुमले में, और अगर कोई उनकी इत्तिबा करने वाला नहीं है तो वो इस जुमले में क्या है इस दुआ में क्या है शामिल नहीं होगा। तो सल्लल्लाहु अलैहि अल्लाह के तरफ से उन पर सलात हो, व अला आलिही इसी तरह अल्लाह तबारक व तआला की रहमतें नाजिल हो उनके आल पर यानी उनके अतबा पर, उनकी जो उन्होंने इत्तिबा की। हाँ यह बात अलग है कि बाज मकामात पर आलिही से मुराद क्या है खानदान भी है, आलिही से मुराद खानदान भी है, जैसे कि अगर कहीं पर इस तरह आ जाए वअला आलिही वसहबिही अजमईन,
तो आलिही से मुराद इधर खानदान है जिन्होंने ईमान लाया, व सहबिही से मुराद उनके अस्हाब, उनके क्या है साथी हैं। व सल्लम तस्लीमन मजीदा, अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से नबी के लिए सलामती हो, मजीद सलामती। तो इधर मजीद क्या है, ताकीद है कि ये नबी आफात से और दूसरे किस्म के मसाइब से क्या है अल्लाह तबारक व तआला आफतों से इन्हें क्या है महफूज। अब इसके बाद का जो जुमला आता है जिसमें अम्मा बाद फहाद इतकाद الفرقة الناجية المنصورة إلى قيام الساعة, शेख الإسلام ने अब इसके बाद क्या है इस अकीदे का बयान किया, और इंशाल्लाह अगर अल्लाह तबारक व तआला चाहे तो इस पर हमारी गुफ्तगू मजीद आगे क्या है अगली मुलाकात। أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. لا